Welcome to Deadly Measure. जंगल में मौत हमेशा शोर मचाकर नहीं आती। कई बार खामोशी ही सबसे बड़ा खतरा होती है। कुछ शिकारी ऐसे होते हैं जो न दहाड़ते हैं, न चेतावनी देते हैं और न अपने शिकार को भागने का मौका देते हैं। वे बस छिपे रहते हैं, सही समय का इंतजार करते हैं और फिर एक ही पल में जिंदगी खत्म कर देते हैं। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं धरती के 10 ऐसे जानवर जो बिना आवाज किए मौत दे देते हैं। वीडियो के आखिर तक जरूर बने रहिए, क्योंकि नंबर 1 पर मौजूद शिकारी इतना शांत होता है कि उसके हमले का पता अक्सर मौत के बाद ही चलता है। नंबर 10, स्टोनफिश। समुद्र की सतह के नीचे पड़ा यह जानवर किसी साधारण पत्थर जैसा दिखाई देता है, लेकिन यही इसकी सबसे घातक ताकत है। स्टोनफिश दुनिया की सबसे जहरीली मछलियों में से एक मानी जाती है। यह हिलता तक नहीं, बस चुपचाप रेत और पत्थरों के बीच पड़ा रहता है। जैसे ही कोई इंसान या शिकार इसके ऊपर पैर रखता है, इसके जहरीले कांटे शरीर में घुस जाते हैं। दर्द इतना भयानक होता है कि कई लोग वहीं गिर जाते हैं। समुद्र में यह मौत बिल्कुल बिना आवाज आती है। नंबर 9, ग्रीन एनाकोंडा। दुनिया के सबसे विशाल सांपों में शामिल यह दैत्य पानी में लगभग अदृश्य हो जाता है। उसकी आंखें बस पानी से ऊपर दिखती हैं, बाकी पूरा शरीर कीचड़ में छिपा रहता है। यह फुफकारता नहीं, यह शिकार को डराता नहीं, यह बस इंतजार करता है। और जैसे ही कोई जानवर पानी पीने झुकता है, एक सेकंड में इसका शरीर बिजली की तरह लिपट जाता है। फिर शुरू होता है दम घुटने का खेल। कोई चीख नहीं, बस धीरे धीरे खत्म होती सांसें। नंबर 8, पोलर बियर। बर्फीली दुनिया का यह सफेद दानव अक्सर शांति का प्रतीक लगता है, लेकिन पोलर बियर कई किलोमीटर दूर से शिकार को सूंघ सकता है। यह बर्फ पर इतनी हल्की चाल से चलता है कि आवाज तक नहीं होती। शिकार को लगता है आसपास सब सुरक्षित है, लेकिन मौत पीछे से आ चुकी होती है। एक विशाल पंजा, एक जबरदस्त काट और सब खत्म। इसकी खामोशी ही इसका हथियार है। नंबर 7, कोमोडो ड्रैगन। पहली नजर में यह बस एक भारी छिपकली जैसा लगता है, लेकिन इसके मुंह में छिपे जहरीले तत्व शिकार को धीरे धीरे खत्म कर देते हैं। कोमोडो ड्रैगन भागता नहीं, यह चुपचाप पीछा करता है। एक बार काटने के बाद यह शिकार को भागने देता है, क्योंकि इसे पता है कि जहर अपना काम करेगा। कुछ घंटों बाद कमजोर पड़ा जानवर खुद इसकी थाली बन जाता है। नंबर 6, मगरमच्छ। पानी बिल्कुल शांत दिखाई देता है, ना कोई हलचल, ना कोई आवाज, लेकिन उसी शांति के नीचे छिपा होता है एक प्राचीन हत्यारा। मगरमच्छ सिर्फ अपनी आंखें बाहर रखकर पूरी तरह स्थिर पड़ा रहता है। शिकार को लगता है पानी सुरक्षित है और अगले ही पल जबड़े बंद हो जाते हैं। शरीर पानी के नीचे खींच लिया जाता है। यह हमला इतना अचानक होता है कि चीख निकलने का मौका तक नहीं मिलता। नंबर 5, लेपर्ड। जंगल का सबसे शांत और सबसे चालाक शिकारी। लेपर्ड सूखी पत्तियों पर भी बिना आवाज चल सकता है। यह पेड़ों की ऊंचाई से शिकार को देखता है, धीरे धीरे नजदीक आता है और अचानक ऊपर से गिरती मौत बन जाता है। अक्सर शिकार को पता भी नहीं चलता कि हमला किस दिशा से हुआ। नंबर 4, टाइगर। जंगल का राजा सिर्फ ताकतवर नहीं, बेहद खामोश भी है। टाइगर की मुलायम पंजों वाली चाल इतनी शांत होती है कि कई बार हिरण आखिरी सेकंड तक कुछ सुन ही नहीं पाते। यह झाड़ियों में गायब हो जाता है, फिर सिर्फ 2 चमकती आंखें दिखाई देती हैं और अचानक एक छलांग, एक ही काट में गर्दन खत्म। नंबर 3, स्नो लेपर्ड। बर्फीले पहाड़ों का भूत। स्नो लेपर्ड चट्टानों में ऐसे घुल जाता है कि देख पाना लगभग नामुमकिन है। यह ऊपर से शिकार का पीछा करता है, शांत, धैर्यवान, अदृश्य, और फिर कई फीट लंबी छलांग के साथ मौत नीचे गिरती है। नंबर 2, ब्लैक मांबा। दुनिया के सबसे तेज और सबसे घातक सांपों में से एक। ब्लैक मांबा घास में इतनी तेजी से फिसलता है कि आवाज लगभग सुनाई नहीं देती। इंसान को कई बार इसका एहसास तभी होता है जब जहर शरीर में जा चुका होता है। इसका जहर कुछ ही समय में शरीर को बंद करना शुरू कर देता है। खामोश काट, लेकिन अंदर से पूरी तबाही। नंबर 1, ग्रेट व्हाइट शार्क। समुद्र की गहराइयों में यह शिकारी आवाज नहीं करता, चेतावनी नहीं देता, बस नीचे से ऊपर आता है। ग्रेट व्हाइट शार्क का हमला इतना तेज होता है कि सतह पर तैरता इंसान कुछ समझ ही नहीं पाता।
नीचे गहरा अंधेरा, ऊपर शांत पानी और बीच में अचानक फटती हुई मौत। इसीलिए इसे समुद्र का सबसे साइलेंट एग्जीक्यूशनर कहा जाता है। प्रकृति में हर खतरा दिखाई नहीं देता। कुछ मौतें चीखती नहीं, वे बस इंतजार करती हैं, और जब सही समय आता है तो एक पल की खामोशी हमेशा की खामोशी बन जाती है। अगर आपको ऐसे डेडली नेचर डॉक्यूमेंट्रीज पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि अगली वीडियो में हम दिखाएंगे धरती के 10 ऐसे जानवर जो इंसान को जिंदा निगल सकते हैं।